है गाइस, व्हाट्सअप, क्या हाल है सबके। तो आज फिर मैं जा रहा हूँ गाड़ी का थोड़ा सा काम करवाने, और हो सके तो साथ में एडीएम भी कराऊंगा। हेमराज ने ऐसे पहले से ही वहाँ पे जाए हुए हैं, और धनराज भाई भी बाज़ार में गया हुआ है भाई बहनों के साथ। चलो उनसे भी मिलेंगे और थोड़ा बहुत घूम भी लेंगे। चलो मिलते हैं आके। अभी मैंने गाड़ी धुलवाई है और एकदम साफ़ सुथरी कड़क लग रही है ये भी आजकल। बेबी, बहुत दिनों के बाद नहा के कैसा लग रहा? बहुत अच्छा लग रहा। वाह यार, क्या बात है। अच्छा, अरे सॉरी यार, कोई बात नहीं। ये बोलना चाहती है कि तू मुझे साफ करके नहीं रखता है, इसलिए मुझसे थोड़ी नाराज़ है। चलो आज इसकी नाराज़गी दूर करते हैं। चलो मिलते हैं आगे। गाड़ी सर्विसिंग हो गई है, और ये बिल है। उन्होंने मेरे को शोरूम के जो सर्विसिंग हो रही थी तब रिकॉर्डिंग नहीं करने दिया, और बोला कि फ़ोटो और वीडियो अलाउड नहीं है। तो बस ये बिल है और ये गाड़ी है। चलो, गाड़ी सर्विसिंग हो गई और ये बिल है, और मोबाइल बंद होने वाला है। शिवाजी महाराज। फाइनल
दोस्तों, मैं रूम पे आ गया हूँ। मैं आते वक्त वीडियो इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि मोबाइल में चार्जिंग ख़त्म हो गया था और स्विच ऑफ हो गया था। जैसा कि मैंने सोचा था कि मैं गाड़ी पे रेडियम करवाऊँगा। हेमराज भाई हम पहले ही निकल गए थे घर, मुझे पता ही नहीं चला। उन्होंने बाद में कॉल करके बताया। फिर मैं शोरूम पे गया था और गाड़ी में थोड़ा बहुत काम करवाया और फिर आ गया। बस आज के लिए इतना ही। And thanks for watching this video and subscribe my channel, like, share and comment। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।